কালীঘাটের বাড়ির লাগোয়া অফিসে এই মুহূর্তে সাংবাদিক বৈঠকে মুখ্যমন্ত্রী, সরাসরি চলে যাব সেখানে। আজ ভোরবেলা থেকে লোকে বিজয়া দশমী করতে গেছে, গিয়ে দেখে বালুর ঘরে ইডি গিয়ে রেড করছে। তা সব মিনিস্টারদের বাড়ি গিয়ে যদি রেড করে, তোর গভর্নমেন্টটা বাকি থাকলো কি? যদি বিজেপি মনে করে এইভাবে কোনো সবার মুখ বন্ধ করা যাবে, দিস ইজ এ ডার্টি গ্রিম অ্যান্ড দে আর দ্য প্যাথোলজিক্যাল লায়ার। একটা লোক কারোর নামে কিছু বললেই উইদাউট ইনভেস্টিগেশন, যেটা কোর্টও বলেছে, এমনকি উচ্চ আদালত, সুপ্রিম কোর্ট অলসো সেড দ্যাট দেয়ার মাস্ট বি সাম প্রপার এভিডেন্স, উইদাউট ইনভেস্টিগেশন উই ক্যানট, ইউ ক্যানট বিহেভ লাইক দিস। এভরি মর্নিং ইউ আর রেডেড দ্য হাউসেস অফ দ্য মিনিস্টার্স, দ্য লিডার্স, দ্য ক্লোজ পিপুল, নট অনলি বেঙ্গল, ইন এভরি এমনি এভরি ওয়ার এভরিওয়্যার ইন দ্য কান্ট্রি। অনেকে তো দেশ ছেড়ে চলেও গেছে। পুজোর আগের দিনও মনে হয় রথিনের বাড়ি রেড করেছে। বালু এখন ফরেস্ট মিনিস্টার, তার বাড়িও রেড করেছে। ববির বউয়ের কাছে কালকে আমি শুনছিলাম, বাড়ি থেকে চিনির কোল্টোটাও উল্টে দিচ্ছে, ঘিয়ের কৌটোটাও উল্টে দিচ্ছে, তেলের কৌটোটাও উল্টে দিচ্ছে। ধরুন একটা মেয়ের যদি 26-30 বছর বিয়ে হয়, 26-30 বছর তার পুজোর কাপড় জমানো থাকে, কাপড়ই হোক বা সালোয়ার কামিজই হোক বা যাই হোক, তার সালোয়ার তার নানা রকম ড্রেস থাকে, বলছে এমনকি ছবি তুলছে কটা শাড়ি আছে, কটা কসমেটিক আছে, মানে যা ইচ্ছে তাই করে যাচ্ছে। আমার কোশ্চেন, একটাও কি বিজেপি নেতাদের বাড়ি রেড হয়েছে? একটাও কি বিজেপি ডাকাতদের বাড়ি রেড হয়েছে? একটাও কি বিজেপি মন্ত্রীদের বাড়ি রেড হয়েছে? একটাও কি বিজেপি চোরদের বাড়ি রেড হয়েছে? আজকে সংবাদপত্রের কণ্ঠ টিপে ধরে যে শোনে না, তার টিভি কাউকে না কাউকে দিয়ে কিনিয়ে নেয়, এনডিটিভি যার বড় প্রমাণ। এবং শুধু এনডিটিভি নয়, সব জায়গায় নিজের লোক ডেপিউট করা, রিজিওনাল পেপার থেকে শুরু করে এভরিওয়্যার। এদের কোনো কোনো নেতা বিদেশে গেলে দেখায় তারা নাকি সবাইকে ভালোবাসে, সবকা সাথ সবকা বিকাশ, আর সারা দেশের সবকা সাথ সবকা সত্যনাশ। এই তো হয়ে গেছে, তো বাকি তো কিছু নেই। লোকসভা ইলেকশনের 4-5 মাস বাকি আছে, মানে অ্যানাউন্স হবে। এখনো 5টা রাজ্যে ইলেকশন চলছে। ইলেকশন চলাকালে রাজস্থানের চিফ মিনিস্টারের ছেলের বাড়িও রেড হচ্ছে আমি শুনেছি। আর আমাদের এখানে তো এভরিডে মর্নিং টু নাইট, যারা ইডির অফিসের এখানে ছিল তাদের সবাইকে ট্রান্সফার করে দেওয়া হয়েছে, যারা অলরেডি ইনভেস্টিগেশন বিভিন্ন জায়গায় করেছে, তাদের যে লোকটা হেড করছিল তাদের নাকি এখান থেকে সরিয়ে দেওয়া হয়েছে। কার কথায়? এটা নয়, আমাদের বিডিও ওসিদের ট্রান্সফার করতে হয় 3 বছরের মধ্যে ইলেকশন। ধরুন আজকে আমাকে যার 2.5 বছর হয়ে গেছে তাকে আমায় ট্রান্সফার করতে হচ্ছে, তার কারণ নাহলে ইলেকশন কমিশন নিজে সরিয়ে দেবে। এটা আমাদের রুলসের মধ্যে পড়ে, আমি না চাইলেও আমাকে এটা করতে হয়। তা নাহলে আমি না করলে 1 নভেম্বর ভোটার লিস্ট শুরু হচ্ছে, ইলেকশন কমিশন নিজে করিয়ে দেবে। ইট ইজ নট দ্যাট আর কাউকে ডিসক্রেডিটেড করবার জন্য আর কাউকে ভিন্ডিক্টিভ অ্যাটিচিউড নেওয়ার জন্য, দ্যাট ইজ নট কারেক্ট। সুতরাং এটা আমার একটা জিজ্ঞাসা, এইভাবে দেশ চলবে? যখন তখন আইন বদলে দিচ্ছে, আরো 3টে সাংঘাতিক আইন নিয়ে আসছে, স্ট্যান্ডিং কমিটি পটাপট পটাপট ডিসকাশন করছে, কাকুলির বাড়িতে লক্ষ্মী পুজো, আমি বললাম লক্ষ্মী পুজো করতে হবে না, মা লক্ষ্মী পুজো স্ট্যান্ডিং কমিটিকে গিয়ে করো,
অপোজিশন পার্টির মেম্বার থেকে 5-7 জন, সবই রুলিং পার্টির মেম্বার, শেষ অনেক জায়গাতেও আছে, কিন্তু আমরা এসব কাজ করি না। আগেও গভর্নমেন্ট করতো না, স্ট্যান্ডিং কমিটি ইজ নট অব্লিগেটারি, দিস ইজ আ ম্যান্ডেটারি। হঠাৎ করে বলছে ইন্ডিয়ান নাম কাটো, ভারত কা নাম লাগাও। ভাই, ওয়াই আই উইল কাট দ্য নেম অফ ইন্ডিয়া? দেয়ার উইল বি ইন্ডিয়া এন্ড ভারত অলসো, জো আমার কনস্টিটিউশন মে বাবা সাহেব আম্বেদকর, বল্লভভাই প্যাটেল, চাহে মৌলানা আবুল কালাম আজাদ, চাহে পণ্ডিত নেহরু, চাহে রাজেন্দ্র প্রসাদ, জো লোক বিশপ ও টাইমে থে, বিকজ বাবা সাহেব আম্বেদকর ওয়াজ দ্য মেম্বার অফ দ্য ড্রাফটিং কমিটি। হঠাৎ করে সার্কুলার পাঠিয়ে দিচ্ছে সব ইন্ডিয়া নাম কেটে বাদ দাও। কেন? আমরা একটা ইন্ডিয়া তৈরি করেছি বলে, তার তো আলাদা নাম দেওয়া আছে স্পেসিফিক। এত ভয়টা কিসের? কালকে যদি আমাদের নামটার সাথে ইন্ডিয়ার সাথে একটা অবলিক ভারত লাগিয়ে দিই, তাহলে ভারতটা কেটে আবার কি দেবে? দিতেও তো পারি, আমাদের তো স্লোগানের নিচে হ্যাশট্যাগ আছে, জিতেগা ভারত। আমরা কেউ ইন্ডিয়াকে ইন্ডিয়া বলি, বাইরে পপুলার যখন ইন্ডিয়া টিম খেলতে নামে ইন্ডিয়া টিম বলেই সবাই আমরা চিনি। আরে, একটা নামে 10টা জিনিস থাকতেই পারে। অশোক স্তম্ভ আমরা সবাই ব্যবহার করি, কেন্দ্রও করে রাজ্যও করে, অসুবিধাটার কি আছে? আজকে হঠাৎ করে ইনস্ট্রাকশন দিয়ে দিচ্ছে পুজোর মধ্যে এনসিআরটি, কারা তারা, কাদের অ্যাডভাইসে চলে? অল আর রিলেটেড টু গভর্নমেন্ট, ইট ইস এ পার্ট অ্যান্ড পার্সেল অফ দ্য গভর্নমেন্ট। দে গেভ দ্য অ্যাডভাইস দ্যাট কাট ইন্ডিয়া, অনলি ভারত উইল বি রিটেন, বাট উই হ্যাভ ডিসাইডেড ইন্ডিয়া উইল বি দেয়ার, অবলিক ভারত উইল বি দেয়ার, নো প্রবলেম। আমারা কনস্টিটিউশন মে ভি ইন্ডিয়া হ্যায় ভারত ভি হ্যায়, কই কই তো ইন্ডিয়া কো হিন্দুস্তান ভি কহতে হ্যায়, হোয়াট ইজ রং অফ অন ইট আই ডোন্ট নো, ক্যা হুয়া হ্যায় দেশ মে, কই আদমি কুছ নেই বোল সকতা হ্যায়, কিসি কো বোলনে কা মৌকা হ্যায় তো উনকো জাকে ইরিটেট করা দেতা হ্যায়। উই শুড নট ফরগেট, আপ আজ পাহাড় মে হ্যায় পাওয়ার মে হ্যায়, হাম আজ পাওয়ার মে হ্যায়, জিন্দেগি ভর হাম লোক পাওয়ার মে নেই রয়েগা, কই না কই নয়া আয়েগা, নিউ জেনারেশন আয়েগা, উই শুড নট লিভ অনলি দ্য ব্লান্ডার্স ফর দেম। হাম হিস্ট্রি কো চেঞ্জ নেই কর সকতা হ্যায়, হামারা ইতিহাস রয়েগা, জো বড়া বড় হাম লোক পড় রা হ্যায় ইতিহাস কো চেঞ্জ কর রা হ্যায়, পুস্তক কা নাম চেঞ্জ কর দে হ্যায়। ক্যান ইউ ইমাজিন, যোগী জি কা লিখা বই সব স্কুল মে ভেজ দিয়া, পুছা নেই হাম লোগো কো ক্যা লিখা, গড নোজ, লিখ সকতা হ্যায় উনহোনে কোই বাত নেই হ্যায়, লেকিন দেখনা তো চাহিয়ে, ইটস এ পোলিটিক্যাল ক্যাম্পেন, পোলিটিক্যাল ভেন্ডেটা অ্যান্ড টোটাল পোলিটিক্যাল। হাম পূজা কা টাইম অ্যাড দেখা, সবনে কি পানি উনহোনে দিয়া, এ তো শুরু হুয়া থা কংগ্রেস কা আমল মে, তো উনহোনে ক্যাসে দিয়া। আর হামারা রাজ সে এ 14 সাল সে 4-5 সাল মে 4 লাখ সে জাদা ক্রোড় কমা কে লে গিয়া, ট্যাক্স, ইনকাম ট্যাক্স, জিএসটি ট্যাক্স অ্যান্ড আদার ট্যাক্স দিয়া কেতনা, হামারা ট্যাক্স হামকো ওয়াপস নেই দেগা, দিস ইজ আওয়ার মানি, নাও অনলি ওয়ান ট্যাক্স ইজ দেয়ার, দ্য জিএসটি ট্যাক্স। হাম লোগোনে সোচা থা কি ওয়ান ট্যাক্স করনে সে দেশ কে লিয়ে ফায়দা হোগা, সবকো লিয়ে ফায়দা হোগা, আবি দেখতে আমারা রুপিয়া নেই দেতা হ্যায়, আর হামারা রুপিয়া কো কহতা হ্যায় সব এক আদমি নে কাহা কিয়া হ্যায়, তো হাম লোগ কিয়া করতে হ্যায়, তো হাম কিয়া প্যাজ ছুলনে কে লিয়ে হ্যায়, এভরি ডে আওয়ার পিপলস আর ওয়ার্কিং টু মাচ,
We are implementing everything. पैसा है एडवर्टाइजमेंट करके खाली अपन का नाम देना, जैसे मायावती जी ने अपन का स्टैचू भी लगा दिया, ये लोग थोड़ा स्टैचू भी लगा सकता है, कब कर देगा कोई बात नहीं है। सब नया नया चीज बनाता है, उसमें जितना रुपया खर्चा होता है उसमें तो देश का रुपये लोगों का कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। कभी 500 रुपया, कभी 2000 रुपया, कभी 2000 कैंसिल करो, कभी 500 कैंसिल करो, कभी 100 कैंसिल करो। मैंने सुना था मोहम्मद बिन तुगलक राजधानी चेंज किया था दिल्ली से कलकत्ता, मैंने ये भी कभी नहीं सुना कि रास्ता का नाम बदल दिया है। कोई कोई रास्ता, जो रास्ता में हम देशों का जो हमारा आजादी का लोग है, कोई इंपॉर्टेंट आदमी है उसको नाम पे हम रख सकता है, लेकिन जो इतिहास बन चुका हम उसको कैसे हटाएंगे। इवन यू नो द रेलवे, आई वॉज अ मिनिस्टर, रेलवे हेरिटेज भवन इज ऑल्सो मैस्ट। एक संजय गांधी ने तुर्कोमान गेट किया था बुलडोजर चला के, दिस वॉज द इशू फॉर इलेक्शन एंड अल्टीमेटली इंदिरा जी लॉस्ट द इलेक्शन। राबी कितना तोड़ दिया, इसका बारे में हेरिटेज का क्वेश्चन नहीं आता। आज शांति निकेतन, अगर यूनेस्को का हेरिटेज मिला तो रविंद्रनाथ टैगोर के लिए मिला। यस सेटअप, ही इज द क्रिएटर ऑफ शांति निकेतन एंड विश्व भारती, उनका नाम हटा दिया, खाली पूजा था, हम लोग चुपचाप डाइजेस्ट किया। अगर कल सुबह तक नहीं हटा देंगे और रविंद्रनाथ ठाकुर का नाम वापस नहीं ले आएंगे, तो कल हमारा उधर का आदमी लोग कल सुबह 10 बजे से रविंद्रनाथ टैगोर का छवि बुक में लेके वो लोग आंदोलन शुरू करेगा। हर मिनिस्टर को घर में पुलिस भेज देता है ऑपोजिशन पार्टी को, लेकिन आप लोगों को मिनिस्टर का क्या काम है? 5 मिनट का भी एक स्टेट मिनिस्टर को टाइम नहीं मिलता है। जब विक्टिम्स गया मीट करने के लिए, 3 घंटा बैठा के रखने का बाद 5 मिनट टाइम मिलना नहीं है। कितना बड़ा बड़ा विश्व नेता बन गया एक मिनिस्टर ऑफ स्टेट भी। ये लोग बात करते हैं, हमारा पूजा, हमारा प्यार मोहब्बत रिश्ता सब है। पहले कहते थे दुर्गा पूजा ममता जी करने नहीं देता, और अभी जो यूनेस्को हेरिटेज मिला इसको प्रमोट करके करके हम लोगों ने ये जगह में ले आया, तब उनका नेता प्रेसिडेंट आके कहता है तृणमूल कांग्रेस, दो इट इज नॉट ए पॉलिटिकल प्रेस कॉन्फ्रेंस, बट उन्होंने कहा बेसिकली आई एम कोटिंग पूजा टाइम, तृणमूल कांग्रेस असुर है उसको विनाश करना है। अरे आप आओ ना, आई एम इन्वाइटिंग ऑल ऑफ यू, कम दुर्गा पूजा, टू विजिट दुर्गा पूजा, टू विजिट पूजा के पैंडल, आई हैव नो प्रॉब्लम। अगर हमारा कोई प्रॉब्लम नहीं होता तो आपका प्रॉब्लम क्यों होता? बिकॉज योर इंटेंशन इज ओनली टू मेलाफाइडी द ऑपोजिशन एंड टू मेलाफाइडी ऑल द पोलिटिकल पार्टीज। किसी को सिंबल तोड़ लिया, उद्धव को तो सिंबल ही ले लिया, गवर्नमेंट तोड़ दिया। हमारा ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस का 26 तक था ऑल इंडिया का रिकॉग्निशन, कट दिया क्यों? बीजेपी ने बोला वो तो हम लड़के लेंगे। जिंदगी शुरू हुआ संघर्ष में, जिंदगी खत्म भी होगा संघर्ष में। जब बाम फ्रंट से लेफ्ट फ्रंट से लड़ा तब भी जिंदगी में बहुत सारा हम देखा। हमारा जिंदगी एक जिंदा लाश है, अभी भी मैं देख रहा हूं। मैंने चाहते थे कि स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट का साथ एक कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का एक अच्छा से आशर बने। पार्टी को जो इच्छा कहने दो, गवर्नमेंट शुड नॉट रिएक्ट लाइक दिस। आई नो सो मेनी इंसिडेंट, वी नेवर इंटरफेयर बिकॉज गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट वी नो दैट। इवन हमारा इधर में 34 साल बीजेपी लेफ्ट फ्रंट किया नहीं किया, हमने बोला था हमारा बदल चाहिए, बदला नहीं।
हाँ मेको भी खिलाफ में कुछ नहीं किया और खाली तृणमूल कांग्रेस के हजारों वर्कर जेल में है। एवरी डे दे आर डिस्टर्बिंग माई मिनिस्टर्स हाउस, देयर वाइफ्स, देयर फैमिली मेंबर्स, फॉरगेट माई फैमिली मेंबर्स, इवन पूजा टाइम ऑल्सो दे आर नॉट स्पेयर्ड। सेम थिंग दे आर आस्किंग, सेंड द पेपर बिफोर 42 ईयर्स एगो। अरे भाई तब तो अभिषेक जन्म ही नहीं लिया, ही वॉज बोर्न 87। और उनको फादर को पेपर चाहते हैं 42 साल का पुराना, जब उसको उम्र कितना था। अभिषेक को पिताजी को इंफॉर्मेशन मांगता है अभिषेक को बारे में 81-82 का, जब वो जन्म ही नहीं लिया। सो इज इट द मैलाफाइड इंटेंशन और नॉट। आज जब राजस्थान में इलेक्शन है पॉलिटिकली फाइट करो, मध्य प्रदेश में इलेक्शन है पॉलिटिकली फाइट करो, लेकिन पूरा गवर्नमेंट एम्प्लॉयज को साथ में लेकर अमर अच्छा ज्यादा कुछ नहीं कहेंगे, बिकॉज आई रेस्पेक्ट द चेयर। सो आई एम नॉट कोटिंग एनीबॉडी, बट आई एम कोटिंग द बीजेपी पार्टी, दे आर इन पावर। और कितना करोगे आप, कितना लोगों को जेल में डालोगे, जैसे इलेक्शन में कोई ना रहे बाहर में, वो भी करके देखो आपका वोट नहीं मिलेगा। एक आदमी अगर खत्म हो जाता है दुख होता है, लेकिन उसको पास फिर उसका घर का कोई लड़का लड़की निकाल के पिताजी माताजी का जो सपना था वो पूर्ण करते हैं, ये हमारा परंपरा है। लेकिन आप लोगों ने हमारा फेस्टिवल को भी नहीं छोड़ा, मैंने चुपचाप सहा, मैं चुपचाप सहते रहा कि लोगों ने तो जानता है ये क्या करते हैं। सो आई वॉन्टेड टू डिस्कस ऑल दीज थिंग्स टू यू बिकॉज आवर पूजा कार्निवल इज वन ऑफ द इंपॉर्टेंट थीम। इसके लिए इंटेंजिबल जो हेरिटेज डिक्लेयर किया था यूनेस्को, दैट इज ऑल्सो पार्ट एंड पार्सल। एवरी डिस्ट्रिक्ट वी हैव गिवन दिस टाइप द फेस्टिवल ऑल्सो, वाई ओनली कोलकाता। जिला ने बहुत अच्छा किया, हर ब्लॉक ने इतना अच्छा किया, सबको मौका मिलना चाहिए। और सब डिविजन में हमारा काल भी थोड़ा कार्निवल हुआ, आज भी हुआ, आज भी होगा। एई टाइम में एवरीबॉडी इज बिजी विद द पुलिस पीपुल, हाउ टू ऑर्गेनाइज दैट। मोर देन लैक्स पीपुल आर ज्वाइनिंग दिस प्रोग्राम। एंड अभी ऐसे ही बालू का शुगर है, बहुत तबीयत खराब है, अगर वो मर जाएगा तो हमको बीजेपी का खिलाफ में FIR करना पड़ेगा, ED का खिलाफ में भी करना पड़ेगा, बिकॉज देयर आर सम पीपुल फॉर देम द फैमिली डिडंट से बट दे टोल्ड मी क्वाइटली। सुल्तान अहमेद डाइड, ही वॉज ऑल राइट। सुल्तान अहमेद आवर MP जस्ट रिसीव्ड ए लेटर CBI एंड ही वेंट टू वॉशरूम एंड देयर ही डाइड। प्रसून मुखर्जीज वाइफ ऑल्सो डाइड फॉर सेम केस, अर्जुन अवार्डी प्रसून मुखर्जी। They may not say in the outside because they are afraid if they are family again attack. वो भी धमक देता है ना, बोलने से अटैक करेगा। And you say that human torture, physical torture, नहीं होता अभी, जाओ आपको घुसने तो नहीं देगा। टॉर्चर ऐसा ऐसा जगह में करते हैं, प्राइवेट पार्ट्स में करके कहता है इसका नाम बोलो, जब तक नहीं बोलोगे तब तक कैसा टॉर्चर होगा, दैट इज ऑल्सो गोइंग ऑन। फाइंड आउट फ्रॉम योर सोर्स, नहीं तो आस्क मी क्वाइटली, आई विल गिव यू द इंफॉर्मेशन। क्या अत्याचार, क्या अनाचार,
चल रहा है, कोई देवता ये लोगों को ऊपर संतुष्ट नहीं है। हम देवता का पूजा करते हैं, हम माँ के पूजा करते हैं, हम शिव को भी पूजा करते हैं, हम सब देवता को पूजा करते हैं, हर स्टेट का, हर देवता को, हर जाति को, हर भाषा को हमारा रिस्पेक्ट है। हम लोग करते हैं ऐसे ही, पश्चिम बंगाल का मिट्टी है। देश का आज़ादी का लड़ाई हुआ तो पश्चिम बंगला से ज़्यादा हुआ। जाके सेलुलर जेल में देखो, ज़्यादा नाम किसको है, बंगाली को, और बंगाली का बाद पंजाबी को। जो लोग आज़ादी में सबसे ज़्यादा लड़ा, और आज हम लोग आज़ादी है। जो लोग अपना वादा करके देश को बचाने के लिए मरा, सब भूल गया। ये लोग तो नहीं थे तब, आज़ादी का लड़ाई में तो बीजेपी नहीं था, उसको तो जन्म ही नहीं हुआ था। और अभी बड़ा बड़ा बात, हम आहिस्ता आहिस्ता खुलेंगे। अगर काटीसी दिखाएगा तो काटीसी है, अगर वो डिसकाटीसी पॉलिटिकल वेंडेटा एंड इलेक्शन के लिए सबको अरेस्ट करके सोचता है कि सबको जेल में भरो, जैसा ब्रिटिश ने आज़ादी का टाइम भरा था, जो भी मूवमेंट करते थे उसको, तो हम लोग भी तो रहे। हम भीख नहीं मांगते हैं, 100 दिन का काम का रुपया आज भी नहीं दिया। जो लोग काम किया है, कितना दिन हो गया है, ये लोग जाके दिल्ली में लोग जाके बिक्किस को लेके मूवमेंट किया, 5 मिनट टाइम नहीं दिया, आदमी रुपया नहीं दिया। खाली करप्शन का बात करते हैं, खाली वेस्ट बंगाल में करप्शन। अगर किसी पे करप्शन है तो इंक्वायरी करो, हमारा कोई एतराज नहीं है, हम भी करते हैं। हमारा आवास योजना का थोड़ा कंप्लेन आया था, हम सब कैंसिल कर दिया, लेकिन अब क्यों हमारा बंगला बाड़ी योजना अपने पार्लियामेंट में ए बजट में एक भी नहीं दिया, 100 दिन का काम आप एक भी नहीं दिया। और अभी 1000 रुपया गैस को भाव बढ़ा के 200 रुपया कमती किया इलेक्शन के लिए, फिर जब आएंगे आप तब इसको 2000 रुपया कर देंगे, तो लोगों ने खाएगा क्या? हम तो देगा बिना पैसा का चाल, वो ये भी बंद करने चाहता है, जो भी देता है उसको जो भाग में पड़ते हैं सब बंद कर देगा। क्यों? सब उनका नाम पे चलेगा, बीजेपी का नाम पे चलेगा। तो देश का मुहान नेता सब चला गया, और देश में जो थोड़ा सा पॉलिटिकल पार्टी बचा है ये लोगों को भी खत्म कर रहा है। ये लोगों ने मुख खुलने नहीं देता। हमारा पास तो हजारों नाम है, जिसका घर में रेड हुआ, जिसको घर में अभी भी, जिसको मिनिस्टर ने जेल में है, बहुत सारे एविडेंस है। इफ यू हैव द गॉड्स यू फाइट अशोक गहलोत, ही इज नॉट फ्रॉम माई पार्टी, बट वाई एट द टाइम ऑफ इलेक्शन यू रेडेड हिज सन्स हाउस, एंड बिफोर इलेक्शन यू वॉन्ट टू रेड एवरीबॉडीज हाउस। अगर ऐसा चलेगा तो हमारा पास भी डॉक्यूमेंट बहुत सारे है, एविडेंस आपका पास भी, जैसे आप तैयार करके प्लैनली डेकोरेटेड करते हैं, हमारा पास ओरिजिनल एविडेंस बहुत है, लेकिन हम कभी नहीं छोड़ता इसी के लिए। पेन ड्राइव भी है, हम नहीं छोड़ते इसी के लिए कि हम कॉन्स्टिट्यूशन का जो चेयर है वो कुर्सी को सबको हम इज्जत करते हैं। और जो हमारा एनिमी भी है हम उसको भी नहीं करते हैं इसी के लिए कि कभी ना कभी वो भी हमारा खिलाफ में सेम थिंग दे में आए, अगेन हमारा खिलाफ में भी कर सकता है, तो हम इसको मौका क्यों देंगे? एक तो परंपरा होता है, पॉलिटिकली आप लड़ाई करो, हमारा कोई एतराज नहीं है, हमारा कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पैथोलॉजिकल लायर मत बनो। विंडिक्टिव पॉलिटिशियन, विंडिक्टिव एजेंडा लेके मत बनो, इसमें किछ कुछ नहीं होगा। पब्लिक का मालूम है देश छोड़ के कितना इंडस्ट्रियलिस्ट चला गया, सब डरते हैं। एट द पॉइंट ऑफ गन्स
they are asking to say all this. They are asking to capture all the media. Even I respect the judiciary. Supreme Court, I don't have any comments. But there are some lower court. Instruction is coming from the main house. Main BJP party, drafting bhi chala aata hai. और बोलते हैं हमने तो नहीं किया, कोर्ट ने तो किया. कोर्ट क्या करेगा? उनका बात नहीं सुनेगा तो ट्रांसफर कर देगा. उनका बात नहीं सुनेगा को किसी को चीफ जस्टिस होना है तो उसको 75 दिन लास्ट कर देगा. उसका बात नहीं सुनना है तो किसी को इधर से उधर निकाल देगा. और देखिए हम एक चीज लोग वॉच कर रहे हैं, जो पुलिस में काम करते हैं, जो इधर उधर काम करते हैं, गवर्नमेंट हाई ऑफिशियल्स, इवन जुडिशियरी, स्टेट में काम करते हैं, एक आदमी को तो जो ऊपर में काम करते हैं, रीजनल लैंग्वेज समझ में चाहिए. बिकॉज एवरी विलेजर्स दे डू नॉट नो द इंग्लिश. बिकॉज समबडी इज कमिंग फ्रॉम तमिलनाडु, समबडी इज कमिंग फ्रॉम गुजरात, समबडी इज कमिंग फ्रॉम यूपी, ऑल पीपल आर ऑल्सो गोइंग. चीफ जस्टिस को नेक्स्ट आदमी जो होता है उसको तो कम से कम आप रीजनल लैंग्वेज जानने का मौका दीजिए, जो रीजनल लैंग्वेज का पता है. नहीं, उसको फिर उठा के लेगा नेक्स्ट आदमी को, जैसे इधर का रीजनल कोई ना हो सका, तो सेकंड को भी फिट करके रखता है. जितना भी नाम देखो जुडिशियरी में हुआ, इट इज नॉट, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट सुप्रीम कोर्ट. Because I know the name is coming to me. Sometimes we gave note of dissent. They're not listening. What the BJP people, only their case is clear. Mohitosh Mojumdar's son died. He waited, waited, waited. Collegium sent his name. But he was not allowed. Because Jayatosh Mojumdar, maybe his name, he died before 6 months or 1 year. He is not BJP supporter. Maybe they think, they thought. That's why. It's very, very unfortunate. And sad incidents are going on. I request our Honorable Prime Minister, please see that cooperative federalism, the structure may not be destructive, may not be destructed. Kantis parampara रक्षा करना है आपका भी काम है. अगर आपका पता नहीं है तो आप जान लीजिए, ढूंढ लीजिए हर रोज क्या चलता है, क्या हो रहा है. आइदर इसको स्टॉप कीजिए, नहीं तो आप चालू रखिए. हम आपको माना नहीं करेंगे, आपका पार्टी का जो एजेंडा, लेकिन हम जरूर माना करेंगे कि डोंट इंटरफेयर इन स्टेट गवर्नमेंट एंड द मिनिस्टर्स, स्टेट मिनिस्टर्स. You must take care for your central ministers. They are not big sons. हमारा स्टेट से भी तीन चार है, हमको पता है क्या करते हैं नहीं करते हैं. ऐसे देश नहीं चल सकता है. आप लोग इतना खर्चा है. I may ask 3-4 questions to you also, but now I am not, because I will again watch. Then I will ask this question. आज हमारा यही तक है. पहले का सबको शुभ दिवाली, हैप्पी दिवाली टू ऑल ऑफ यू एडवांस. छठ पूजा ऑल्सो एडवांस टू ऑल ऑफ यू. लक्ष्मी पूजा, पूजा कार्निवल, जगोधात्री पूजा, जो भी हमारा स्टेट में होता है, देश में, देश भर होता है, सब देख लीजिए. हम सबको लिए शुभकामना देते हैं. हम ऐसे इंसान नहीं हूं. मैं 10 साल से उम्र से हम पार्टी करते हैं. हम बहुत सीनियर लीडर को देखा, बहुत को हम आने देखा, बहुत को जाने देखा, लेकिन ऐसा परिस्थिति हम कभी नहीं देखा. हम सब भूल सकता है, लेकिन हमारा देश का नाम कभी नहीं भूल सकता है.
मिट्टी का लड़ाई में जो जो शहीदों ने श्रद्धांजलि दिया, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, उसमें भारत का नाम भी है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया लिखा है ऊपर में, उसको तो कम से कम आप याद करो, जरा याद करो कुर्बानी जो शहीद हुए हैं उनकी। जय हिंद, वंदे मातरम, जय बांग्ला। आई थिंक आई हैव कंप्लीटेड माई प्रेस कॉन्फ्रेंस फॉर टूडे। अगेन आई विल बी वॉचिंग फ्यू डेज मोर, देन आई विल कॉल यू। थैंक यू सो मच। पूजा बहुत अच्छा से निपटा। आई वॉन्ट टू कॉन्ग्रेचुलेट माई एडमिनिस्ट्रेशन, माई ऑल द पुलिस फैमिलीज। दे हैव नॉट सीन देयर पूजा, इवन दे हैव नॉट एंजॉयड देयर लाइफ, बट दे हैव डन 24 आवर्स ड्यूटी एज ए सेफ्टी एंड सिक्योरिटी ऑफ द पीपल्स। आई सैल्यूट टू माई हेड टू देम। ऑल ओवर द वर्ल्ड बहुत पूजा हुआ, चाहे नीदरलैंड हो, चाहे कनाडा हो, चाहे दुबई हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे ब्रिटेन हो, एवरी वर्ल्ड इन अवेयर इन द वर्ल्ड, चाहे मुंबई हो, चाहे गुजरात हो, चाहे दिल्ली हो, चाहे तमिलनाडु हो, चाहे यूपी हो, चाहे बिहार हो, चाहे राजस्थान हो, सबको हम शुभकामना देने चाहूँगी। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को सबके, अपने सकल के मामाटी मानुष के आबार शुभ विजय प्रणाम जानाची। সকলে ভালো থাকুন, আর পুজো কার্নিভেলে জেলায় যারা আছেন জেলায় অংশগ্রহণ করুন, এবং এখানে যে ফেস্টিভ্যাল হবে সবারই করি আহ্বান, এসো উৎসুক চিত্ত, এসো আনন্দিত প্রাণ। এটা ভাববেন না কার্ড ছাড়া ঢুকতে পারবো না, আমরা কার্ড ছাড়া ঢোকারও যারা আসবেন তারা দাঁড়িয়েও দেখতে পাবেন, এবং একদম যতদূর লাইন যায় যাবে, কোনো অসুবিধে নেই, একদম পুরোটাই আমরা চেয়ার রেখেছি। যখন চেয়ার কভার হয়ে যাবে তখন হয়তো আপনারা নিচে বসেও দেখতে পারেন, তখন হয়তো আপনারা দাঁড়িয়েও দেখতে পারেন, বাট ইট ইজ ফর অল। থ্যাংক ইউ সো মাচ।